नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन दबाइए और नए वीडियो की अपडेट के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है मेरा YouTube चैनल हिटशॉट फिल्म में। आज के इस पार्ट में देखेंगे, अभी ये मेरे सामने ये जो लैपटॉप है HP EliteBook फोलियो 9480M। तो अभी हमें इस लैपटॉप का जो रैम है वो रैम एक्सटेंड करना है। इसमें जो है अभी 4 GB रैम है, तो अभी हमें इसके अंदर 8 GB रैम को इंस्टॉल करना है। ठीक है, तो अभी ये जो है मैं इसे बॉटम केस की तरफ मैं इसे को ऐसे रखना है और यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक नॉब है। जब आप इसे खींचेंगे, ठीक है, तो जो आपका जो बैटरी है वो निकल आएगा यहाँ पे। ठीक है, तो ये बैटरी निकल आया है। तो अभी इसके बाद जो है आपको खोलना पड़ेगा। देखिए, अभी यहाँ पे ये जो स्क्रू है ये आपको खोलना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पर भी जो है ठीक है, तो यहाँ पर ये पैनल निकल आएगा। ठीक है, तो अभी यहाँ पे कुछ स्क्रूज है, जैसे यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको। ये वाला, उसके बाद ये वाला, उसके बाद ये वाला। ठीक है, सॉरी, ऊपर रह गए कुछ स्क्रू। यहाँ पर भी है। ठीक है, तो ये आराम से इसको बाजू में रख दो। और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये रैम है। तो अभी हमें देखिए, यहाँ पे जो रैम है ये सेम फ्रीक्वेंसी वाला रैम हमें यहाँ पे इंस्टॉल करना है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, इसमें अभी सैमसंग का 4 GB DDR3 PC3L 12800S ये जो रैम है, इस रैम ऐसे ही सेम, मतलब सेम फ्रीक्वेंसी वाला रैम आपको यहाँ पर इंस्टॉल करना है। यहाँ पे आपको लगाना है, तभी आपका डिस्प्ले आएगा, नहीं तो डिस्प्ले आपका नहीं आएगा। ठीक है, तो चलो अभी हम दूसरा रैम यहाँ पे लगाते हैं। ठीक है, अभी आप देख सकते हो ये मेरे पास यहाँ पे ये जो रैम है ये 4 GB PC3L 12800S यही रैम है। तो यहाँ पे मैं इसे इंस्टॉल कर देता हूँ। ठीक है, अभी इंस्टॉल यहाँ पे मैंने कर तो दिया है। तो चलो अभी हम इसे लगा देते हैं। देखो, लगाते समय आपको इसको बहुत ही अच्छी तरह से लगाना है। अभी हमें बैटरी भी इसी तरह से लगानी है। ठीक है, ओके, तो अभी ये
अच्छी तरह से। तो अभी मैं इसे स्टार्ट कर देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे रैम लग चुका है और डिस्प्ले भी आ चुका है। ठीक है, तो अभी हम इसके प्रॉपर्टीज में जाके एक बार देख लेते हैं 8 GB रैम अभी अपग्रेड हुआ है या नहीं। ठीक है, ओके। तो यहाँ पे देख सकते हो आप 8 GB जो रैम है वो एक्सटेंड हो गया है। ठीक है, एक्सटेंड हो गया है रैम। तो देखा आपने, बहुत ही सिंपल तरीका है इसे रैम एक्सटेंड करने का। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ठीक है, और देखते रहिए हिट शॉट फिल्म। थैंक यू।